दोस्तों बात करेंगे कि पेट में कई बार गुड़ गुड़ की आवाज आती है। आप कोचिंग में बैठे हो, कहीं मीटिंग में बैठे हो, या आपको ऐसा अकॉर्ड सा फील होता है कि आपके पेट में से आवाज आ रही है गुड़ गुड़ की। ये क्यों आती है? समझते हैं इसके बारे में, क्यों आती है, कितना नुकसानदायक हो सकता है, कितना बड़ा रिस्क है, या आप इसके लिए क्या कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। दोस्तों, पेट के अंदर जो आवाज आती है वो आती है कहाँ से? आंतों में से। आंतों में क्या होता है, खाना जो खाते हैं अपन लोग, तो पहले तो वो स्टमक में जाएगा। स्टमक मतलब अमाशय। अमाशय के अंदर बहुत सारे केमिकल्स निकलते हैं, एंजाइम्स निकलते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलता है। ये सब क्या करता है, खाने को तोड़ता है, छोटे छोटे और पार्टिकल्स में तोड़ता है। दांत ने तोड़ दिया, डाइजेशन तो मुंह से शुरू हो गया, जाहिर सी बात है, उसमें सलाइवा मिक्स हो गया। लेकिन स्टमक के अंदर जाके और तोड़ा जाता है ताकि वो डाइजेस्ट होने लायक बन जाए। स्टमक डाइजेस्ट नहीं करता, स्टमक उसको तोड़ डाइजेस्ट करने के लिए तैयार करता है। तो स्टमक भी तभी डाइजेस्ट कर पाएगा जब दांतों ने अच्छे से उसको चबाया होगा, अच्छे से चबाया होगा। लुगदीबन के दांतों से क्या होगा, स्टमक में आएगा, स्टमक उसमें और केमिकल्स को मिलाएगा, एंजाइम्स को मिलाएगा। अब ये जाके आंतों में जाता है। अब आंतें इसको क्या डाइजेस्ट नहीं करेंगी, डाइजेस्ट ही करेंगी, मतलब एब्जॉर्ब करेंगी। ठीक है, तो एब्जॉर्ब करेंगी, डाइजेस्ट करने के बाद एब्जॉर्ब करती हैं। तो छोटी आंत, बड़ी आंत, इनमें क्या होगा कि ये पड़ा रहता है, सड़ता रहता है, और फिर कुछ गैसेस बनती हैं। ठीक है, तो गैस बनती है, तो कई बार आदमी पास भी कर लेता है गैस। ठीक है, फट हो